में कि भगवान है या नहीं। मत पर इस उलझन में कि भगवान है या नहीं, पहले ये तो खोज कर देख कि हम इंसान हैं। और एक चीज जो ना जो मुझे बहुत दुख देती है कई बार, वो है ये मंदिरों के अंदर आजकल ना वो दर्शन के लिए लाइनें लगती हैं, पैसों की लाइनें लगती हैं। वो मुझे बड़ा पिंच करता है, क्योंकि भगवान ने कभी किसी से पैसे नहीं मांगे। भगवान तो भावना के भूखे हैं। तो टाटा बिरला, उस पर मेरी कुछ लाइनें हैं कि टाटा बिरला हो गए मंदिर सभी महान, टाटा बिरला हो गए मंदिर सभी महान, सोने चांदी के हुए जग के पालनहार। सोने चांदी के हुए जग के पालनहार, श्रद्धा के पथ पर लगे दर्शन के भी दाम, श्रद्धा के पथ पर लगे दर्शन के भी दाम, अब किसको समझाइए निर्धन के धन राम। क्या बात है। अब किसको समझाइए निर्धन के धन राम। और सब जानते हैं सदी बदली है, जमाना बदला है। सब जानते हैं सदी बदली है, जमाना बदला है। समय बदला भी है तो बदला क्या है, समय बदला है तो बदला भी क्या है। बस इतना ही कि जिंदों के जनाजे निकालते हैं लोग, मरों का जश्न मनाते हैं। जिंदों के जनाजे निकालते हैं लोग, मरों का जश्न मनाते हैं। शव तो आज भी वही है, केवल कफन बदले। कलम की नोक के नीचे समंदर सी गहराई देखी है, मैंने इश्क लिखने वालों की फितरत में भी बेवफाई देखी। कि कभी एक पल में हजारों पल की जिंदगी को जिया है क्या, कभी एक पल में हजारों पल की जिंदगी को जिया है क्या, और किसी की मदमस्त आंखों से जाम कभी पिया है क्या। एक पल में कभी हजारों पल की जिंदगी को जिया है क्या, किसी की मदमस्त आंखों से जाम कभी पिया है क्या। और डॉक्टरी लॉ इंजीनियरिंग तो कर ली तुमने, डॉक्टरी लॉ इंजीनियरिंग तो कर ली तुमने, मगर एक बात बताओ दोस्त, कभी इश्क किया है क्या। अमृता प्रीतम के बारे में, और साहिर और उसमें अमरोज भी हैं ऑब्वियसली। मैंने उससे पूछा कि अमृता प्रीतम पढ़ती हो। उसने झट से जवाब दिया कि पढ़ती नहीं, जीती हूँ उसको मैं। कि पढ़ती नहीं, जीती हूँ उसको मैं। मेरी जिंदगी का साहिर मुझे कभी नहीं मिला,
मेरी जिंदगी का साहिर मुझे कभी नहीं मिला, पर इमरोज से जो मोहब्बत मिली वो कभी रिश्तों की मोहताज नहीं रही। साहिर मुझे कभी अपना नहीं पाया, साहिर मुझे कभी अपना नहीं पाया, और इमरोज मुझे कभी छोड़ नहीं पाया। बहुत अच्छी। एक बेनाम रिश्ते से जितनी मोहब्बत मिली, एक बेनाम रिश्ते से जितनी मोहब्बत मिली, शायद नाम के रिश्ते कभी ना दे पाए, शायद नाम के रिश्ते कभी ना दे पाए। मैं अमृता नहीं मानती खुद को, मैं अमृता नहीं मानती खुद को, पर मेरे चाहने वाला मेरा इमरोज जरूर है। एक और शेर है कि बिखरने से पहले वो उम्मीद टूट क्यों नहीं जाती, बिखरने से पहले वो उम्मीद टूट क्यों नहीं जाती, ये इश्क में नाकाम होने की आदत अब मेरी छूट क्यों नहीं। तो एक कविता और है, और अगर किसी ने गुलजार को सुना होगा, मंटो को सुना होगा, उनकी कहानियां सुनी होगी, तो ये सारी इन शायरों और राइटर्स के ऊपर है। मोहब्बत, इश्क, प्यार। मुझे मंटो के अफसाने पढ़ने की लत है। काली शलवार से लेकर ठंडा गोश्त तक आज भी जब पढ़ती हूँ मेरी रूह कंपा देती है। मुझे अहमद फराज की नज़मों से मोहब्बत है। आज भी जब सुना है लोग उसे आंख भर कर देखते हैं, पढ़ती हूँ तो तेरे शहर को रुक करने को जी चाहता है। मुझे फैज़ अहमद फैज़ की मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरी जान ना मांग से जितनी दफ़ा मोहब्बत है, पर शायद अब वो मोहब्बत तुझसे नहीं। मुझे गुलजार की प्यार को बस प्यार ही रहने दो से जितना प्यार था, उस प्यार की बरकरारी को यूं बरकरार रखा। तेरे और अपने रिश्ते को कभी नाम नहीं दिया। मुझे इस्मत के बेबाक होने से इश्क है, मुझे आज़ादी और तरक्की पसंद ख्यालात वाले हर उस शख्स से मोहब्बत। ओके, सब लिख रहे हैं अपने अपने हिस्से का सच, सब लिख रहे हैं अपने अपने हिस्से का सच, और किताबें सारी झूठ की बनती जा रही हैं। तुमसे तो खैर अब मैं क्या ही मांगूंगा, तुमसे तो खैर अब मैं क्या ही मांगूंगा, खुदा भी मिले मुझसे तो खुदा से नया खुदा मांगूंगा। खुदा भी मिले मुझसे तो खुदा से नया खुदा मांगूंगा। तुझसे तुझे खुदा माना था, तुझे खुदा माना था, इसलिए नफरत दबा लेता हूँ अपनी। तुझे खुदा माना था इसलिए नफरत दबा लेता हूँ अपनी। सोचो कैसा लगूंगा जब खुदा से खुदा की मौत मांगूं। कैसा लगूंगा जब खुदा से खुदा की मौत मांगूंगा। और जिसके पास जो है ही नहीं वो देगा कैसे। जिसके पास, आप किसी से पैसे मांगो उसके पास नहीं है तो कैसे देगा। जिसके पास जो है ही नहीं वो देगा कैसे। तू तो मुझसे मोहब्बत मांग लेगा, मैं तुझसे क्या मांगूंगा। तू तो मुझसे मोहब्बत मांग लेगा, मैं तुझसे क्या मांगूंगा। और वो देने को तैयार भी हो गया, और वो देने को तैयार भी हो गया, तो इंसान हूँ यकीनन कुछ गलत ही मांगूंगा। वो देने को तैयार हो भी गया तो इंसान हूँ यकीनन कुछ गलत ही मांगूंगा। हाँ अगर तुझे मोहब्बत हो जाए किसी तुझ जैसे बेवफा से। क्या बात। हाँ अगर तुझे मोहब्बत हो जाए किसी तुझ जैसे बेवफा से, तब तो दिन रात तुम दोनों के मिलने की दुआ स्टार्टिंग एक हीर सुनी हुई है सामने वारिश शाह जी दी ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਤੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਮਿਕਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਇਹ ਹੀਰੇ ਆਖਦੀ ਵੇ ਜੋਗੀਆ ਵੇ ਝੂਠ ਬੋਲੇ ਤੇ ਕੌਣ ਰੁਠੜੇ ਯਾਰ ਮਨਾਵਦਾਈ ਨਹਾ ਤੇ ਐਸਾ ਕੋਈ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਵੇ ਮੈਂ ਢੂੰਡ ਥਕੀ ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ
ਉਹ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਿਆ ਜਜੀਰੀ ਵਾਲਾ ਕੁੜਤਾ ਮੈਂ ਕਿੱਲੇ ਉੱਤੇ ਰੋਜ਼ ਟੰਗਦੀ ਤੇਰੇ ਪਿੰਡੇ ਦੀ ਵਾਸ਼ਨਾ ਆਵੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਲੰਘਦੀ ਮੇਰਾ ਖਾ ਕੇ ਭੁਲੇਖਾ ਜਾਣ ਜੋਗਿਆ ਖਾ ਕੇ ਭੁਲੇਖਾ ਜਾਣ ਜੋਗਿਆ ਮੈਂ ਕੁੜਤੇ ਨੂੰ ਧੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਖੱਪ ਭਰ ਕੇ ਪੁਰਾਣੇ ਤੇਰੇ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਤੇਰੀ ਫੋਟੋ ਨੂੰ ਸਿਰਾਣੇ ਰੱਖ ਸੋਨੀਏ ਤੇ ਭਰੇ ਨਾ ਹੁੰਗਾਰੇ ਚੰਨ ਤੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦਿੱਤੀ ਐ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਛੱਲਾ ਉਹ ਟੁੱਟੇ ਅੰਗਿਆੜੇ ਚੰਨ ਦੇ ਵੇ ਤੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਆਇਓ ਪਰਦੇਸੀਆ ਮੁੜ ਕੇ ਆਇਓ ਪਰਦੇਸੀਆ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਉਹ ਖੱਤ ਪੜ ਕੇ ਪੁਰਾਣੇ ਤੇਰੇ ਸੋਹਣਿਆ ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਮੈਂ ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਆ ਕੱਲੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਉਹ ਜਾਓ ਨੀ ਕੋਈ ਮੋੜ ਲਿਆਵੋ ਹੋਣੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗਿਆ ਅੱਜ ਲੜ ਕੇ ਹੋਏ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਮੁੜਿਆ ਜਾਵੇ ਸੋਣਾ ਇਹ ਦੇਵਾਂ ਜਾਨ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਤੜ ਕੇ ਹੋ ਛੱਲਾ ਫੇਰੀ ਓਏ ਬੂਰੇ ਵੇ ਵਤਨ ਮਾਹੀਦਾ ਬੂਰੇ ਵੇ ਜਾਣਾ ਪਹਿਲੇ ਬੂਰੇ ਵੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਚੱਲਿਆ ਹੋ ਚੋਰਾ ਵੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਕਾਦਾਈ ਢੋਲਾ ਉਹ ਛੱਲਾ ਨੋਨੋ ਖੇਵੇ ਛੱਲਾ ਨੋਨੋ ਖੇਵੇ ਛੱਲਾ ਨੋਨੋ ਖੇਵੇ ਓਏ ਪੁੱਤਰ ਮਿੱਠੜੇ ਮੇਰੇ ਓਏ ਪੁੱਤਰ ਮਿੱਠੜੇ ਮੇਰੇ ਵੇ ਤੀਆਂ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇ ਵੇ ਤੀਆਂ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇ ਵੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਚੱਲਿਆ ਓਏ ਡੋਲਾ ਵੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਕਾਦਾਈ ਓਲਾ ਇਹ ਸਯੋਨੀ ਇੱਕ ਪੁੱਲ ਮੈਥੋਂ ਹੋਈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੰਛੀ ਯਾਰ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਇੱਕ ਉੱਡਣੀ ਨੀ ਉਹ ਐਸੀ ਉੱਡਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਪਰਤਨਾ ਫੇਰਾ ਪਾਇਆ ਉਹ ਛੱਲਾ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਛੱਲਾ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਛੱਲਾ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਓਏ ਰੋਣਾ ਉਮਰਾਂ ਦਾ ਪਾਇਆ ਓਏ ਮੱਲਿਆ ਦੇਸ਼ ਪਰਾਇਆ ਵੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਚੱਲਿਆ ਓ ਚੋਰਾ ਵੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਕਾਦਾਈ ਚੋਰਾ ਕਿ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁੱਸੇ ਵਿਆਹ ਸਜਣਾ ਗੱਲ ਲੱਗ ਕੇ ਮਿਲੀਏ ਤੇ ਕਿਤੇ ਮਰ ਨਾ ਜਾਈਏ ਗੁੱਸੇ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਉਹ ਮੇਰਾ ਰੁੱਠੜਾ ਯਾਰ ਨੀ ਮੰਨਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਮੇਰਾ ਰੁੱਠੜਾ ਯਾਰ ਨੀ ਮੰਨਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਉਹਦਾ ਰੱਬ ਵੀ ਨੀ ਰੁੱਸਦਾ ਰੱਬ ਦੀ ਸੌਂ ਉਹਦਾ ਰੱਬ ਵੀ ਨੀ ਰੁੱਸਦਾ ਰੱਬ ਦੀ ਸੌਂ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਯਾਰ ਮਨਾਉਣ ਦਾ ਚੱਜ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਮੱਕੇ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਯਾਰ ਦੇ ਵੇਖਿਆ ਹੱਜ ਹੋ ਜੇ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਮੇਰਾ ਰੁੱਠੜਾ ਯਾਰ ਨੀ ਮੰਨਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਮੇਰਾ ਰੁੱਠੜਾ ਯਾਰ ਨੀ ਮੰਨਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾਲੀ ਤੇ ਮੈਂਡੇ ਮਾਹੀ ਵੀ ਕਾਲੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾਲੀ
ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਹੀ ਵੀ ਕਾਲੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਾਲੇ ਲੋਕ ਸਦੀਂਦੇ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਹਰਫ ਵੀ ਕਾਲੇ ਤੇ ਲੋਕੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਪੜੀਂਦੇ ਕੋ ਤੂਰ ਪਹਾੜ ਦਾ ਸੁਰਮਾ ਵੀ ਕਾਲਾ ਤੇ ਲੋਕੀ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਕਸੀਂਦੇ ਕਿ ਸੁਣ ਬੁੱਲਿਆ ਗੋਰੇ ਰੰਗ ਕੀ ਕਰਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਗਲੀਓ ਗਲੀ ਵਕੇਂਦੇ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਆਖਾਂ ਮੇਰਾ ਰੁੱਠੜਾ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਮੇਰਾ ਰੁੱਠੜਾ ਯਾਰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਨੀ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਵੀ ਕੋਰੇ ਕਾਗਜ਼ ਸੁੱਕੇ ਸੱਜਣ ਬੋਲ ਇਸ਼ਕ ਦੇ ਮੁੱਕੇ ਸੱਜਣ ਜਾਣ ਜਾਂਦੀ ਏ ਤੇ ਜਾਵੇ ਸੱਜਣ ਬਸ ਤੇਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸਿਆਹੀ ਨਾ ਮੁੱਕੇ ਸੱਜਣ ਕਿ ਬੋਲ ਲਿਖੇ ਸੀ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਨਾਲ ਕਿ ਬੋਲ ਲਿਖੇ ਸੀ ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੁੰਦੇ ਗਏ ਸੱਜਣ ਬਦਨਾਮ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦੇ ਆ ਬਦਨਾਮ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦੇ ਆ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਤਾਨੇ ਮਿਹਣੇ ਦਿੱਤੇ ਸੱਜਣ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਸਹਿ ਮੈਂ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਸਹਿ ਮੈਂ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਪਰ ਤੇਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸਿਆਹੀ ਨਾ ਮੁੱਕੇ ਸੱਜਣ ਵੀ ਛੱਡ ਕੇ ਤਾਂ ਚੱਲ ਗਿਆ ਸੀ ਛੱਡ ਕੇ ਤਾਂ ਚੱਲ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਦੱਸ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਿ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਚਾਹ ਵੀ ਵਿੱਚੇ ਛੱਡ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਦੱਸ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ ਤੋਹਫੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਸਭ ਨਾਲ ਲੈ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਦੱਸ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਿ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਲਿਆ ਸੀ ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਤਾਂ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਲਿਆ ਸੀ ਉਸਨੇ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਿ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ ਕਾਗਜ਼ ਕਲਮ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀ ਕਾਗਜ਼ ਕਲਮ ਸਭ ਕੁਝ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਸੀ ਪਰ ਦੱਸ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕਿ ਕਦੋਂ ਆਉਣਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕਾਗਜ਼ ਕਲਮ ਮੈਂ ਚੱਕੇ ਪੜ੍ਹੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਇੰਨਾ ਦਰਦ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪੁੱਛਣਾ ਬਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਕਦੋਂ ਆ ਸਜਣਾ ਰਲ ਇਕੱਠਿਆਂ ਬਈਏ ਤੇ ਵਿਛੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਅਗਲਾਈਏ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮਿਆਂ ਗਮ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵਿਛੜਿਆ ਨਾ ਮਰ ਜਾਏ ਕਿਤੇ ਨੈਣ ਨਾ ਜੋੜੀ प्यार वालियां नूं नहीं देख सकदा ज़माना प्यार वालियां नूं नहीं देख सकदा ज़माना केड़ी गल तू विछोड़ायो रब दा बहाना आखे लग दे किसे दे कैनू खोल के सुनावा दुख दिल दिया गल्लां मेरे वजदे ने होके आया हंजुआं दियां लड़ियां तेरे हथ मेरी डोरी तेरे हथ मेरी डोरी जेड़ी
छोटी सी। तो इस पोइट्री का नाम है, मुझे ऐसा लगता है एज अ पोइट, ऐसे लगता है, मतलब एक्सपीरियंस जो मेरा है, मुझे ऐसा लगता है कि पोइट्री ना ऐसे होता नहीं है कि आप बैठे हो और आप लिख रहे हो, या आपने एक्यूमुलेट होता है धीरे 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 धीरे, और फिर जब आप वो पक जाता है अंदर तो अपने आप ही वो बाहर आ जाता है जल्दी। तो मुझे ऐसा लगता है। तो एक पोइट्री है, आप सभी ने एक बर्ड देखा होगा जिसके हेयर स्टाइल होते हैं ऐसे, बारिश में बहुत होता है वो, तो मैं बहुत एंचेंटेड था उससे, तो मैंने एक पोइट्री लिखी थी कि टाइटल है अ बर्ड विद हेयर स्टाइल। तो पोइट्री ये है कि अ बर्ड केम विद अ हेयर स्टाइल leaping over the river Nile, searches for a branch to sit, to see the shimmering rivulet, sank in the wondrous nature's lap, with all her heart to laud and clap, sings and praises her hairstyle to a horrible crocodile, who gave her this enchanting look, for creation time and leisure took, on the small head of magic born, a bird with hairstyle like a horn. कुछ शेर है, ये इंडिपेंडेंट अशार है, एक एक दो दो है ना। तो शेर ये है कि एक शेर है कि शेर एक ऐसा पढ़ दिया मैंने, शेर एक ऐसा पढ़ दिया मैंने, आग पानी बुझा रहा है अब। वाह वाह वाह, शेर एक ऐसा पढ़ दिया मैंने, आग पानी बुझा रहा है अब। एक और एक शेर है देखिए कि नातवा होता है कमजोर को कहते हैं, और रंज दुख को कहते हैं। नातवा हो गई जोरे रंज से, नातवा हो गई जोरे रंज से, खींचता है हरी कष्ट आंखें मेरी। नातवा हो गई जोरे रंज से, खींचता है हरी कष्ट आंखें मेरी। एक और एक शेर है, ये थोड़ा सा मुश्किल शेर है क्योंकि आपको लगेगा कि इस शेर के दोनों मिसरों में रब्त नहीं है, लेकिन रब्त है, जो कनेक्शन होता है, तो शेर में रब्त होना बहुत जरूरी है ना। तो शेर ये है कि भूल आया हूँ आंखें घर पर ही, क्या बात है, भूल आया हूँ आंखें घर पर ही, उसका मैं चेहरा सुन रहा हूँ अब। क्या बात है, बहुत शुक्रिया। भूल आया हूँ आंखें घर पर ही, उसका मैं चेहरा सुन रहा हूँ अब। दो शेर और एक ये, गमे दिल सुनाऊं किसे मैं, गमे दिल सुनाऊं किसे मैं, गमों से बुझाऊं किसे मैं, गमे दिल सुनाऊं किसे मैं, गमों से बुझाऊं किसे मैं, बदन तोड़ दूंगा लिपट कर, क्या बात है, बदन तोड़ दूंगा लिपट कर, गले से लगाऊं किसे मैं। आपको पसंद आए तो किसी के साथ था, मैं कुछ 7-8 साल किसी के साथ था और वो खत्म, कुछ अच्छा नहीं हुआ, और वो दर्द ऐसा था कि चीखें आप भी माइक से निकल रही। तो शुरू में उस एक शेर से करूंगा, फिर आंटी ने माँ पर कुछ बोला है, मैं चाहूंगा कि आज मैं वो भी आप सबके साथ शेयर करूं। तो जब ऐसा होता है ना कि कोई हमारी जिंदगी से चला जाता है ना, तो हम थोड़ा टूट से जाते हैं, और 7-8 साल तो एक उम्र बिता दी है ना। तो वो कहते हैं ना कि मेरा ही लिखा हुआ एक ख्याल है कि एक उम्र बिता दी तुम्हारे साथ, उम्र तुम्हारे बगैर गुजारने। तो उस पर वैसा कुछ एक शेर था जो मैं अपने उस पर बताता हूँ कि ढल गया वो गुलिस्तान, उजड़े बाग का फिर से खिलना जरूरी था। ढल गया वो गुलिस्तान, उजड़े बाग का फिर से खिलना जरूरी था, कि तुमसे इस कदर बिछड़ जाने के बाद मेरा मुझसे मिलना जरूरी। क्या बात है, तो हाँ, यहाँ से मैं शुरू करता हूँ। और अच्छा, आपको मैं पहले एक चीज बता देता हूँ अपने बारे में कि आई एम अ सिंगल पेरेंट चाइल्ड, आई हैव बीन रेज्ड बाय माय मदर। मेरी माँ मेरा बाबा दोनों मेरी माँ ही है, और काफी छोटा था मैं जब मेरे पिताजी गुजर गए। तो न्यूमेरिक पोइट्री आप में से काफी लोगों को यहाँ पता होगा, बट बेसिक न्यूमेरिक पोइट्री एक छोटा सा पीस है माँ के लिए, और जब भी परफॉर्म करता हूँ तो उनके लिए मैं ये भी सुनाता हूँ। तो कुछ ऐसे है, तवज्जो दीजिएगा, कि वो एक माँ मेरी जिसने 2 किरदार निभाए, वो एक माँ मेरी जिसने 2 किरदार निभाए। 3 लोगों ने रोका उसको, 4 लोगों ने सवाल उठाए। हफ्ते के 5 दिन वो मेहनत करती कि छठे और 7वें दिन वो अपने बच्चों के साथ बिता पाए। हफ्ते के 5 दिन वो मेहनत करती कि छठे और 7वें दिन अपने बच्चों के साथ बिता पाए। 8 मार्च महिला दिवस को जन्मदिन उसका, देखिए मतलब ये खुदा ने कुछ ऐसा बना दिया कि 8 मार्च महिला दिवस को जन्मदिन उसका। 9 महीने मैंने उसकी कोख में बिताए। 10 साल उसने मुझे खुद से दूर रखा, 10 साल उसने मुझे खुद से दूर रखा कि 11वें साल उसका बेटा अपने दम पे कमा पाए। वो एक माँ मेरी जिसने 2
देखे हैं लाखों हंसी चेहरे मैंने, मगर तुझसा ना कोई मुझे यकीन है। देखे हैं लाखों हंसी चेहरे मैंने, मगर तुझसा ना कोई मुझे यकीन है। चाहे सूरत से चाहे सीरत से, माँ तू सबसे हंसी। बहुत अच्छा। तुझे सुन सकता हूँ मैं उम्र भर कि तेरी गाली भी नौशीन है ना। नौशीन अच्छा लगता है कानों को जब। तो तुझे सुन सकता हूँ उम्र भर में कि तेरी गाली भी नौशीन है। देखे हैं कई नजारे मैंने, मगर माँ तू सबसे हंसी। ना देना तुझे दर्जा उस मेरे रब का, ना देना तुझे दर्जा उस रब का, ये उस खुदा की भी तो तौहीन है। ना देना तुझे दर्जा उस खुदा का, ये उस रब की भी तो तौहीन है। और उस खुदा ने ही आकर मुझे कहा है कि धीर तेरी माँ सबसे हंसी। और आखिरी शेर है कि इतना प्यार रिश्ता है तेरे आंचल से कि तुझे एक टक देखना भी आफरीन है। इतना प्यार रिश्ता है तेरे आंचल से कि तुझे एक टक देखना भी आफरीन है। हाँ हो गई है अब उम्र तेरी। जब सुना था ना तो मुझे घर जाके मुझे पता था गाली पड़ेगी उम्र की बात पे, क्योंकि माँ हो बीवी हो गर्लफ्रेंड, उम्र की बात कभी मत कीजिए। तो इतना प्यार रिश्ता है तेरे आंचल से कि तुझे एक टक देखना भी आफरीन है। हाँ हो गई है अब उम्र तेरी, लेकिन माँ तू कल भी, तू आज भी, तू कल भी सबसे हसीन है। प्रिया मलिक जी का नाम किसने सुना हुआ है? तो उनकी दो लाइंस हैं जो जब भी मैं पोइट्री के बारे में सोचती हूँ या पोइट्री या मेरी आर्ट के बारे में जब भी सोचती हूँ तो मुझे वो बहुत ही हिट करती हैं। चाहे वो कला हो या मेरा इश्क, चाहे वो कला हो या मेरा इश्क, अगर वो रगों में खून बनकर मेरे अंदर नहीं दौड़ता तो वो मुझे नहीं चाहिए। और ये जो है ये मेरा खुद का लिखा हुआ है। बस कैद कर लिया है एक वो लम्हा, बस कैद कर लिया है एक वो लम्हा, अपनी आंखों में फिर से जीने के लिए। बस सीख लिया है अपनी ही सांसों से लड़ना, बस सीख लिया है अपनी ही सांसों से लड़ना, फिर से जीने के लिए। बस जोड़ लिया है खुद को किसी तरह, बस जोड़ लिया है खुद को किसी तरह, हर पल में टूट कर फिर से जीने के लिए। क्या बात है, क्या बस पकड़ ली है डोरी, बस पकड़ ली है रंगों की डोरी, बस पकड़ ली है रंगों की डोरी, फिर से जीने के लिए। कभी गुमसुम कभी बेसुध, सांसों में मानो जंग चलती ही रही। कभी गुमसुम कभी बेसुध, सांसों में मानो जंग चलती ही रही। बात बस में नहीं थी पर फिर भी मानो चलती ही रही। क्या बात है। बात बस में नहीं थी पर फिर भी मानो चलती ही रही। उजले सवेरों की रोशनी में भी मानो, उजले सवेरों की रोशनी में भी मानो, अंधेरों से गुफ्तगू चलती रही। बात बस में नहीं थी पर फिर भी चलती रही। कहानी खत्म होने के इंतजार में, कहानी खत्म होने के इंतजार में, कहानी मानो चलती ही रही। बात बस में नहीं थी पर फिर भी बात चलती ही रही। सज्जन रुस गए टूट गई यारी, दुश्मन हो गई दुनिया सारी। सज्जन रुस गए टूट गई यारी, दुश्मन हो गई दुनिया सारी। की करिए हुण कोई नहीं सुनदा, दुखी दिल दा हाल, नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल। नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल। मर जावांगा रुखड़े सहके, रोवांगा हुण कल्ला बहके। मर जावांगे रुखड़े सहके, रोवांगे हुण कल्ले बहके। मेरे नाल तू सोहणी नीए, ਚੱਲੀਏ ਕਿਹੜੀ ਚਾਲ। ਨਸੀਬ ਸਾਡੇ ਲਿਖੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕੱਚੀ ਪੈਨਸਲ ਨਾਲ। ਨਸੀਬ ਸਾਡੇ ਲਿਖੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕੱਚੀ ਪੈਨਸਲ ਨਾਲ। सज्जन रुस गए टूट गई यारी, दुश्मन हो गई दुनिया सारी। की करिए हुण कोई नहीं सुनदा, दुखी दिल दा हाल। नसीब साडे
लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल प्यार तेरे विच रोगी होया जट्टा दा पुत्र जोगी होया प्यार तेरे विच रोगी होया जट्टा दा पुत जोगी होया सपनी बन के लड़ के तेरी गुत दे काले वाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल तू की रुस गया दुनिया रुस गई तेरे आने दी आस भी मुक गई समझ के पागल रोड़े मारन निक्के निक्के बाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल सज्जन रुस गए टूट गई यारी दुश्मन हो गई दुनिया सारी सज्जन रुस गए टूट गई यारी दुश्मन हो गई दुनिया सारी की करिए हुण कोई नहीं सुनदा दुखी दिल दा हाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल चोट लगी है सजरी सजरी उजड़ गई है दिल दी नगरी चोट लगी है सजरी सजरी उजड़ गई है दिल दी नगरी की होया है रोंदे क्यों हो लोकी करन सवाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल नसीब साडे लिखे रब ने कच्ची पेंसिल नाल